शरद पवार की तबीयत बिगड़ी, खांसी के कारण बोलने में दिक्कत होने पर अगले 4 दिन के सभी कार्यक्रम रद्द। एनसीपी शरद चंद्र पवार ग्रुप के अध्यक्ष शरद पवार को तबीयत बिगड़ने की खबर दी है। न्यूज एजेंसी ने मिली जानकारी के अनुसार शरद पवार को खांसी की समस्या होने लगी, जिसके चलते उन्हें बोलने में दिक्कत होने लगी। शरद पवार के स्वास्थ्य मुद्दे को देखते हुए पार्टी के आने वाले 4 दिनों के सभी कार्यक्रम रद्द हो गए हैं। पिछले कुछ दिनों में राज्य में अलग अलग जगह पार्टी के कार्यक्रम में शरद पवार ने लोगों के बीच जाकर भाषण दिया। फिलहाल उनकी समस्या को देखते हुए वो भाषण नहीं दे पाएंगे, इसके लिए उनके कार्यक्रम रद्द किए गए। आप देख रहे हैं टुडेज वॉइस। सभी व्यूवर्स से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।